إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى وقل رب زدني علما قابل احترام دینی بھائیو اللہ رب العالمین کی صفات میں سے ایک صفت یہ بھی ہے کہ وہ علم والا ہے، اس لیے کہ علم کا ہونا شرف ہے اور علم کا نہ ہونا جسے جہالت کہا جاتا ہے یہ انسان کے لیے عیب ہے، اور اللہ تعالیٰ تمام عیوب سے پاک ہے۔ علم اللہ تعالیٰ کی انسانوں کے لیے بھی بہت بڑی نعمت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر دور میں ایسا کرتا رہا کہ اپنے بندوں میں سے اعلیٰ ترین بندوں کو، اونچے کردار والے بندوں کو چن کر انہیں علم کی دولت عطا کرتا رہا۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں فرمایا وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا، اے نبی، آپ کو اللہ تعالیٰ نے وہ کچھ سکھایا جو اس سے پہلے آپ نہیں جانتے تھے، اور اللہ کا آپ پر بہت ہی فضل رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جب اپنا فضل اپنے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر ذکر کیا تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر علم کی نعمت عطا کرنے کا ذکر کیا ہے۔ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ، اے نبی، اللہ نے آپ کو وہ علم دیا جو اس سے پہلے آپ کے پاس نہیں تھا، اور خود اللہ تعالیٰ نے، چونکہ علم ایک ایسی چیز ہے جس کی انتہا نہیں ہے، وَفَوْقَ كُلِّ ذِي عِلْمٍ عَلِيمٍ، ہر علم والے سے اوپر ایک علم والا ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کا علم سب سے زیادہ ہے۔ باقی جن کے پاس بھی علم ہے وہ اللہ کے دینے سے ملتا ہے، یہاں تک کہ فرشتوں کو بھی۔ اسی لیے فرشتوں کا جملہ کیا ہے، سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا، اے اللہ تو پاک ہے تمام عیوب سے، ہمارے پاس تو کوئی علم ہے نہیں سوائے اس علم کے جو خود تو نے ہم کو دیا ہے۔ فرشتوں کا سکھانے والا اللہ رب العالمین ہے، انبیاء کو علم دینے والا اللہ رب العالمین ہے، بلکہ تمام مخلوق کو ہدایت اور علم دینے والا بھی اللہ ہے۔ ساری مخلوقات آپ دیکھیں گے کہ چڑیا کو اڑنے کے لیے کوئی ایویشن کورس کرنا نہیں پڑتا ہے۔ ایویشن آپ جانتے ہوں گے، جو فلائٹ کا علم ہوتا ہے، ہوائی جہاز، ایک آدمی بیٹھ کے اس میں سالوں سال ٹریننگ لینے کے بعد میں پھر ایک ہوائی جہاز اڑاتا ہے، اور اس کے لیے بیلٹ باندھو اور یہ کرو اور یہاں سے جاؤ وہاں سے جاؤ، اتنے دروازے ہیں، کوئی بیٹھا ہو پلین میں تو جانتا ہے۔ چڑیا دن میں 50 بار اڑتی ہے اور اس کا ایکسیڈنٹ، کریش نہیں ہوتا ہے، تو اس کو تو سیکھنا پڑا اور کئی کورس کرنے پڑے، اور اڑنے سے پہلے اس کی کتنی ٹیسٹنگ ہوتی ہے، بی پی ٹیسٹ، یہ ٹیسٹ، شراب پیا ہے نہیں ٹیسٹ، کیا کیا چیزیں اس کی ٹیسٹ ہوتی ہے، ہر آدمی کی ٹیسٹنگ ہوتی ہے اس میں۔ لیکن اور جتنے لوگ بیٹھتے ہیں ان کے بارے میں بھی کتنا چیک ہوتا ہے، لیکن چڑیا، کوا، اور یہاں تک کہ مچھر بھی ہوتا ہے، آپ دیکھیں گے ہواؤں میں کیسا اڑتی، مکھی کیسے اڑتی ہے، کسی نے بنایا اس کو، اللہ نے اس کو سکھایا ہے۔
तो अल्लाह ताला ने मखलूकात को पैदा किया और उनकी ज़रूरत का इल्म अल्लाह ताला ने उनको दिया है। एक इल्म वो है जो जिबिल्लत का इल्म है, एक वो इल्म है जो शरीयत का इल्म है। इंसान के अंदर जिबिल्लत है जिसकी बुनियाद पर एक बच्चा माँ का दूध पीता है, उसको ट्रेन करना नहीं पड़ता है, उसको पैदाइशी तौर पर मालूम होता है। इसी तरह से एक मछली तैरना सीखती है, उसको कोई ट्रेनिंग नहीं मिलती है, लेकिन वो पैदाइशी तौर पर उसके अंदर वो इल्म डाल दिया गया है। बच्चे को भूख लगती है, वो रोता है, उसको मालूम है रोने से ही मिलेगा, क्यों? अल्लाह ने उसको बनाया वैसा। मखलूकात को इल्म देने वाला अल्लाह है, फरिश्तों को इल्म देने वाला अल्लाह है, नबियों को इल्म देने वाला अल्लाह है। इल्म एक शर्फ है, इल्म एक नेमत है, और अल्लाह ताला ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में फरमाया कि वअल्लमका मा लम तकुन तअलम। अल्लाह ने ऐ नबी आपको वो इल्म दिया जो आपको इससे पहले नहीं था। वकान फ़ज़लुल्लाहि अलैका अज़ीमा, और अल्लाह का आप पर बहुत फ़ज़ल रहा है। अपना फ़ज़ल जताते हुए अल्लाह ने इल्म की नेमत का ज़िक्र किया है, और इल्म ख़ुद अल्लाह की सिफ़ात में से। अल्लाह ने अपने बारे में कहा कि आलिमुल ग़ैब वश्शहादा, कि वो गैब और छुपे और खुले हर चीज़ का जानने वाला है, वो दिलों के भेद जानने वाला है, वो बंदे की हाजात जानने वाला है, वो बंदे का माजी हाल और मुस्तकबल जानने वाला है, वो जानता है बंदे की भलाई किस में है। इसीलिए आप जो दुआ पढ़ते हैं फ़इन्ना का तालम वला आलम, कि अल्लाह तू जानता है मैं नहीं जानता। तो इस तरह से यानी इंसान को इल्म देने वाला अल्लाह है, इसलिए कि अल्लाह हर चीज़ का जानता है, हर चीज़ को जानने वाला अल्लाह ताला है। फिर उलूम में से वो उलूम भी हैं जो दीनी उलूम हैं, और वो उलूम हैं जो दुनियावी उलूम हैं। असल मकसूद जो उलूम हैं वो दीनी इल्म है, इसीलिए अल्लाह ताला ने अपने नबी से कहा फ़अलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, ऐ नबी आप इस बात को जान लो कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है। सबसे अहम तरीन चीज़ जानने की क्या है? न्यूटन का कानून लोगों को मालूम है, अच्छी बात है। आइंस्टाइन का इक्वेशन लोगों को मालूम है, इसी तरह से आजकल डार्विन की थ्योरी भी लोगों को मालूम है, और नई थियरीज आ रही है, स्ट्रिंग थियरी है, बिग बैंग थियरी, और ये थियरी वो थियरी, बहुत सारे उलूम दुनिया में हैं। इनका अपना एक फ़ायदा है, चाहे वो साइकिल चलाने का इल्म हो, या इलेक्ट्रिसिटी का इल्म हो, या केमिस्ट्री के लैब में किए जाने वाले एक्सपेरिमेंट्स हों, फिज़िक्स के लॉ हों, एक्सेलरेशन का कोई भी लॉ हो, ये अपनी जगह मुफीद उलूम हैं। लेकिन सबसे अहम इल्म क्या है? वो इल्म जो इन तमाम चीज़ों और कानूनों के कवायद के बनाने वाले के बारे में इल्म है। इसीलिए आप देखेंगे कि सबसे अकलमंद आदमी अल्लाह ताला ने उसको करार दिया जो कायनात में गौर करके अल्लाह तक पहुँचे। अल्लज़ीन यज़कुरून अल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम व यतफक्करून फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्द। अक्लमंद कौन हैं? ज़मीन व आसमान के बनावट में और इसी तरह से रात दिन के बारी बारी आने जाने में अक्लमंदों के लिए निशानियाँ हैं। कौन लोग हैं? अल्लाह ने उसकी सिफत बयान की, क्या करते हैं? अल्लज़ीन यज़कुरून अल्लाह, जो अल्लाह को याद करते हैं, खड़े बैठे लेटे, और क्या करते हैं? व यतफक्करून फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्द, और आसमान और ज़मीन की बनावट में गौर करते हैं। साइंसदा क्या करता है? आसमान और ज़मीन की बनावट में गौर करता है, छुपे हुए कानून मालूम करता है। मोमिन क्या करता है? इन कानूनों के बनाने वाले को जानता है और उनको उसको मानता है। मोमिन साइंसदा से एक स्टेप आगे होता है। सारी तहकीक के बाद मखलूक में खो गया, अल्लाह को नहीं पहचाना, क्या फ़ायदा? अब बताइए कि एक इंसान इमारत की खूबी में इतना खो गया कि इंजीनियर के बारे में मालूम ही नहीं उसको। एक आदमी
कायनात के बनाने वाले अल्लाह रब्बुल आलमीन, जिसको इंजीनियर नहीं कहा जा सकता है क्योंकि इंजीनियर को डिज़ाइन करना पड़ता है, वो सब कुछ मुसीबतें होती हैं। अल्लाह का मामला क्या है? कुन फयकून। वो हर चीज़ का जानने वाला है, वो कायनात का पैदा करने वाला है। बदी उस समावात वल अर्द, बदी अरबी ज़बान में आप देखेंगे, बदी पर से लफ्ज़ बिदात है। बिदात किसको कहते हैं? नई चीज़ जो पहले नहीं थी। कायनात की चीज़ों में आप देखेंगे, साइंसदानों ने जितनी चीज़ें बनाई या जो भी मैन्युफैक्चर करने वाली कंपनियां हैं, उनका काम क्या होता है? उनकी एक फील्ड होती है रिसर्च एंड डेवलपमेंट। वो देखते हैं आँख कैसी बनी है, आँख देखा उन्होंने, आँख से बनाया कैमरा, शटर उसका जो भी होता है पूरा आँख को देख के बनाया उन लोगों ने। जो आयरिस होती है छोटा बड़ा होता है, वो शटर भी छोटा बड़ा होता है, इसको कॉपी किया उन्होंने। परिंदा उड़ता है, उसके उड़ते वक्त परों की हालत कैसी होती, कैसा फ्लैप करता है, कैसा हवर करता है हवा में, कैसा उड़ता है एक जगह पे उड़ता है हेलीकॉप्टर, और इसी तरह से एरोप्लेन, उन्होंने परिंदों को देखकर और इसी तरह से कुछ परिंदे जो जगह पे घूमते रहते हैं उड़ते रहते हैं उनको देख के सीख के बनाया। इसी तरह से और कितनी सारी चीज़ें हैं जो मखलूकात जो अल्लाह की पैदा की हुई थी, इनको स्टडी किया, इनको स्टडी करके इंसान की जितनी औकात है, इंसान की जो हैसियत है उसके मुताबिक उसको कॉपी किया। तो साइंसदान कायनात के अंदर जो छुपे हुए भेद हैं, गौर फिक्र करके एक्सपेरिमेंट करके उनको तलाश करने की कोशिश करता है। वो कवानीन, वो इक्वेशंस जो अल्लाह ने कायनात में रखे हैं, वो मुसावात जो अल्लाह ने रखी हैं कायनात में, साइंसदान फिजिसिस्ट या जो भी लोग हैं, फिज़िक्स का जानने वाला, केमिस्ट्री का जानने वाला, बॉटनी, जूलॉजी और जियोलॉजी, ज्योग्राफी, जियोलॉजी, जितने भी फील्ड्स हैं, ये लोग क्या करते हैं? कायनात में गौर करते हैं और वो कवानीन जो इनमें मौजूद हैं इनको मालूम करते हैं। फिर उसके बाद क्या, उसी में फंस जाते हैं। क्या मकसूद ये है? मकसूद ये नहीं है। मकसद इन चीज़ों के बनाने का, कोई आदमी सोच सकता है कि अल्लाह ने इतने सितारे क्यों बनाए, क्या काम है उसका? आसमानों में सितारे कितने हैं, गैलेक्सीज कितनी हैं, आप गिनने बैठेंगे आपकी सांसें गिनने को वक्त नहीं रहेगा आपके पास, इतनी गैलेक्सीज हैं आसमान, बिलियंस मिलियंस ट्रिलियंस कितनी हैं, और कितने सितारे हैं, कितने सैयारे हैं, कितने, आप क्या नहीं है आसमान, क्यों बनाया इतना इंसान ज़मीन पे, इतनी सी ज़मीन, एक पूरी दीवार के ऊपर नुकता भी इतना नहीं जितनी ज़मीन की हैसियत है, कुछ भी नहीं है, इतना सब क्यों बनाया फिर अल्लाह? ताकि इंसान इनके अंदर गौर करके सोचे कि कितना बड़ा है वो जिसने इसको बनाया है। अल्लाह की बड़ाई, अल्लाह की अजमत, अल्लाह की कुदरत, अल्लाह की हिकमत, अल्लाह का इल्म, अल्लाह की रहमत, अल्लाह का यानी इन चीज़ों को बराबर बामाना और हिकमत और अब फ़ायदे वाला बनाना, इन सब चीज़ों को आदमी जाने। कायनात में जब वाकई आदमी गौर करता है और इनमें आप सोचिए, यहाँ ज़मीन घूम रही, सूरज घूम रहा है उसका ऑर्बिट है, सितारे घूम रहे हैं, सियारे घूम रहे हैं, और कितनी गैलेक्सीज वो अपने अपने ऑर्बिट में घूम रही हैं, इतना सब निज़ाम है और आपस में टकराता नहीं है, हर एक का अपना एक मदार है उसमें वो घूम रहा है। अल्लाह ने कुरान करीम में इसको 1400 साल पहले बयान किया, कुल्लुन फी फलकिन यस्बहून, सब के सब अपने अपने मदार में यस्बहून तैर रहे हैं। इतनी अजीब बात है, आप देखें यस्बहून का लफ्ज़ कुरान में अल्लाह ने ज़िक्र किया है। यस्बहून सबहा, अरबी ज़बान जानने वाला जानता है कि सबहा यस्बहून तैरने के लिए आता है। आप एस्ट्रोनॉमी की कोई भी किताब उठा के देखो, उसमें आपको मिलेगा सेलेस्टियल बॉडीज़ जितने भी होती हैं, यानी आसमान में जितने भी चीज़ें हैं, उसके लिए वो लफ्ज़ वो लोग जो लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं वो स्विम का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। आप कोई भी एस्ट्रोनॉमी की किताब उठा के पढ़ो, स्विम अलॉन्ग वो उसके लिए इस्तेमाल करते हैं, तैरना। कुरान में तैरना लफ्ज़ है। कोई आदमी सोच सकता है आसमान में तैर रहा है, एक पागल हो गया, पानी में तैरते हैं आसमान में थोड़ी, इतने बड़े बड़े साइंसदान उनको मालूम है कि ये वैसा ही है जैसे पानी में तैरने जैसा अमल है, जितना वो चलता जाता है ये तैरने जैसा ही है। कुरान पहले से ही मौजूद है। وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اللہ کا ذکر کرتے ہیں اور آسمان و زمین کی بناوٹ میں غور کرتے ہیں۔
इन दो चीज़ों को जोड़ता है मोमिन, और जब इसमें से जिक्र अल्लाह का निकल जाए सिर्फ साइंटिस्ट बच जाता है। साइंटिस्ट क्या करता है, आसमान कितना बड़ा, आसमान की बड़ाई में खो गया, ज़मीन कितनी बैलेंस्ड, पहाड़ कितने बैलेंस्ड, हवा कितनी आला, ये कितना ऊंचा, सब देख के उसी में खो जाता है। लेकिन मोमिन जो होता है, मोमिन इससे एक कदम आगे बढ़ता है, वो ये सब चीज़ देखने के बाद क्या कहता है, सुभानक, अल्लाह तू पाक है, और उसके बाद कहता यानी अल्लाह तूने इन सब चीज़ों को बेफायदा बेमकसद नहीं बनाया। अल्लाह ताला की बड़ाई को वो पाता है, वो मखलूकात में फंस के नहीं रह जाता है, बल्कि वो मखलूकात के कमाल को देखकर उसके खालिक के कमाल को समझता है। ये इतना परफेक्ट है तो बनाने वाला कितना परफेक्ट होगा। साइंसदान क्या कहता है, यूनिवर्स कितनी परफेक्ट है, यूनिवर्स कितनी ग्रेट है, लेकिन मोमिन क्या कहता है, ये कितना अजीब है कारखाना दुनिया आलम, उसके आगे इसका बनाने वाला कितना बड़ा है। ये ईमान है। तो मोमिन एक एतबार से सुपर साइंटिस्ट होता है, क्योंकि जहाँ तक साइंसदान नहीं पहुँच पाता है वहाँ मोमिन पहुँच जाता है। क्यों, इसलिए कि मोमिन सिर्फ अपनी अक्ल पर एतमाद नहीं करता है, वो एक दूसरा ज़रिए इल्म है उसको भी हासिल करता है। वो कौन सा इल्म है, वह नबवी इल्म है। जैसे मैंने कहा दो इल्म है, एक दुनियावी उलूम है, ये साइंस के उलूम है सारे, गौर फिक्र करना, स्टडी करना, उसके लिए लैब में उसको टेस्टिंग करना, ये वो सारे कानून, उसके एक्सपेरिमेंट्स, ठीक है। उसके अलावा एक और इल्म है जिसके बगैर कायनात की तौजीह सही तौर से नहीं की जा सकती है। यूनिवर्स का एक्सप्लेनेशन आपके पास क्या है, साइंसदान के पास कुछ भी नहीं है, नबियों के ज़रिए से अल्लाह बताता है। तो मालूम हुआ कि इल्म के दो किस्में हैं। एक है इल्म वो जो आँख के ज़रिए से हासिल होता है, दूसरा ज़रिया वो है जो कानों के ज़रिए से हासिल होता है। ये दो इल्म जब जमा होते हैं और दिल में आदमी उस पर गौर फिक्र करता है, तब जाकर वाकई वो आदमी मोमिन और शुक्रगुजार बनता है। कुरान करीम में अल्लाह ने क्या फरमाया, वल्लाहु अखरजकुम मिन बुतूनि उम्महातिकुम ला तअलमून शैअन, अल्लाह ने तुम्हें तुम्हारी माओ के पेटों से इस हाल में बाहर लाया, निकाला कि तुम कुछ नहीं जानते थे, ज़ीरो नॉलेज, पढ़ा लिखा पैदा नहीं होता आदमी। وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, और उसने तुमको समع सुनने की ताकत दी, अबसार देखने की ताकत दी, وَالْأَفْئِدَةَ सोचने की ताकत दी ताकि तुम शुक्र करो, सुनने की ताकत दी कि तुम नबी की बात सुनो। वो इल्म जो समाई है नबियों के ज़रिए से सुन के ही मालूम होता है, और तुम कायनात में गौर करो, आँख दी ताकि कायनात में गौर करो। तो सुनने वाला इल्म मिलेगा नबियों से, और आँखों का इस्तेमाल करके कायनात में आदमी गौर करेगा। इन दोनों उलूम के मिलने के बाद जब दिल में गौर करेगा, वल अफ़ीदा दिल भी दिया तुमको सोचने के लिए, ताकि एंड में नतीजा क्या होगा, लअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम शुक्र करो, ताकि तुम अल्लाह का शुक्र करने वाले बन जाओ, ताकि तुम वाकई तुमको एहसास हो कि हाँ जिसने इस सारी कायनात को बनाया कितना बामानी बनाया, मेरे लिए बनाया, कितना कितना कुदरत वाला वो है, इसने सभी मेरे लिए बनाया, अल्लाह का कितना बड़ा एहसान है। वफिल अर्द आयातुल लिल मुकिनीन वफी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून। देखिए एजुकेशन की फील्ड में आज दुनिया बहुत तरक्की कर चुकी, मुसलमान पैदल हैं अभी बिल्कुल, वो रॉकेट में हैं, बहुत आगे गए और, लेकिन कुरान ने वो बुनियादें फराहम की हैं जिससे आज उसको भी खींच के वापस ला सकते हैं, उसको उड़ते हुए भागते हुए आदमी को आप कुछ दे सकते हो जो उसके पास नहीं है, कि वो इल्म जो कायनात का एक पढ़े लिखे आदमी के पास है, आज दुनिया के पास जवाब नहीं है। बाकी पूरी कायनात परफेक्ट है, इंसान की दुनिया परफेक्ट क्यों नहीं, एक आदमी दूसरे पर जुल्म क्यों करता है, जवाब नहीं है।
क्यों आए हम यहाँ पे, क्या है करने का, क्या है यहाँ पे, मरता क्यों आदमी, जिंदगी क्यों मिली है, कहाँ से आती जिंदगी, क्या एक केमिकल रिएक्शन है जिंदगी, क्या है? अगर वो केमिकल रिएक्शन है, अगर वो कोई कीमियाई कोई अमल है तो ठीक है, वही केमिकल रिएक्शन करके मरे हुए को वापस जिंदा करो, कर सकते हैं, यहाँ से पॉजिटिव यहाँ से नेगेटिव, एक कान को ये लगा एक कान को ये लगा, उठ के बैठ गया अस्सलाम वालेकुम, होता ऐसा नहीं होता, भाग जाएंगे लोग ऐसा हुआ तो, बाद अवकात मरा हुआ नहीं होता है, लोग मरा हुआ समझते हैं, उठ के बैठ गया तो सब भाग जाते हैं। क्या मरे हुए को जिंदा कर सकते हैं? हयात कहाँ से आई थी उसमें? वो गोश्त का लोथड़ा माँ के पेट में पड़ा हुआ था एक टुकड़े के तौर पर, एक कतरा, कतरे से फिर गोश्त की बोटी, बोटी में हड्डी, उस पर जिल्द, उसमें नाखून, बाल, क्या कुछ नहीं, वो कहाँ से आया? फिर उसमें धड़कने वाला दिल कहाँ से आया? उसमें खून की वो नालियाँ, उसके अंदर सांस लेने के लिए फेफड़े, खाना हजम करने के लिए उसमें सारी चीज़ें, मैदा और ये सब कुछ, और पेशाब के लिए जगह, लेकिन वहाँ पेशाब नहीं करेगा, वो पड़ा रहेगा वहीं पे, बाहर आने के लिए, उस बाहर आने के बाद इस्तेमाल करेगा, वहाँ आँख नहीं खुलेगा, वो वहाँ बात नहीं करना है उसने, वो अंदर ही पड़ा रहेगा। कहाँ से आई उसमें जान? केमिस्ट्री के पास जवाब है इसका, कहाँ से आई जान, क्या हुआ जो जान आई? जवाब नहीं। उसके पास हयात कहाँ से आती है और कहाँ जाती है, अभी तक साइंस के पास जवाब नहीं है। हयात कहाँ से आती के जवाब, ख्वाब कहाँ से आते जवाब नहीं है। आदमी को ख्वाब क्यों आता? आप पढ़ो कोई किताब, जवाब ला के बताओ, ख्वाब क्यों आता? अभी तक के साइंसदान बोलते हैं, अभी रिसेंटली बीबीसी का एक डॉक्यूमेंट्री था, उसमें उन्होंने कहा ख्वाब क्यों आते अभी तक मालूम नहीं आपको। हाँ, ख्वाब का क्या फ़ायदा वो मालूम है, क्या होता है ख्वाब में? ख्वाब में होता है कि आदमी की याददाश्त में बहुत सारी गैर ज़रूरी चीज़ें होती हैं, वो चीज़ों को क्लीन करता है इंसान का ब्रेन, और ज़रूरी चीज़ें याद रखता है। आप रास्ते से चलते जा रहे हैं, कोई पेड़ देखा, कोई बच्चा देखा, कोई कुत्ता बिल्ली ये वो देखा, आपने घर देखा, कोई बोर्ड पड़ा, क्या नहीं देखता आदमी, वो सारा उसके माइंड में जमा होता है, ये पूरा कचरा होता है, उसको ज़रूरत नहीं ज़िंदगी में उसके लिए। वो जो अननेसेसरी इन्फॉर्मेशन होती है, ब्रेन रात में जब आदमी सोता है उसको क्लीन करता है, वरना सारा इल्म याद रखना भी एक मुसीबत है इंसान के लिए, हार्ड डिस्क फुल हो जाएगी उसकी, आदमी की हालत ख़राब हो जाएगी। अल्लाह ने इंसान को कितना उम्दा बनाया, وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, उसने तुमको सुनने की ताकत दी, उसने तुमको देखने की ताकत दी, उसने तुमको सोचने की ताकत दी ताकि तुम उसका शुक्र करो। मालूम हुआ इन सलाहियतों का मिलना जो एजुकेशन के बेसिक ज़राए हैं, इल्म के ज़राए क्या हैं? देखना, सुनना और सोचना। किसी भी साइंसदान से आप पूछो क्या ज़रिया हो, अल्लाह ने बताया ये तुमको हमने दिया है, ताकि तुम पैदा हुए तो कैसे पैदा हुए थे, डॉक्टर बन के आते ही माँ से पूछा क्या हाल है, तभी ठीक है, डॉक्टर बन के पैदा नहीं हुआ, प्रोफेसर बन के पैदा हुआ, जाहिल, कुछ नहीं मालूम उसको, उसको कुछ भी मालूम नहीं था, लेकिन अल्लाह ने ये सलाहियतें उसको दी ताकि दुनिया में जा तू तहकीक कर। तहकीक के ये वसायल हैं, कान, आँख और दिल। जबान तो बोलने का ज़रिया है, देखिए ये एक होता है इनपुट, एक होता है आउटपुट, आप जानते हैं इस चीज़ को, ये सब क्या है, ये इनपुट है, सुनने का ज़रिया, इससे इल्म अंदर जाता है, आँख, इससे भी इल्म अंदर जाता है, मुँह से तो बाहर आता है, अल्लाह ने वो नहीं जिक्र किया, और दिल प्रोसेसिंग, ये प्रोसेस करता है, इसका प्रोसेसर है, और ये क्या है उसके पेरिफेरल्स जो भी कहेंगे आप उसको, उसके इल्म लेने की जरूरत। अल्लाह ने बताया ये तुमको हमने दिया है क्यों, ताकि तुम शुक्र करो, ताकि तुम कायनात में गौर करो, और जब तुमको वाकई नबियों की बात मिल जाए ये सब अल्लाह ने तुम्हारे लिए बनाया, तुम्हारा दिल शुक्र से भर जाए कि अल्लाह कितना एहसान वाला है, इतना अल्लाह कितना रहीम है कि उसने सब कुछ हमको दिया है। ये सारे उलूम का तकाजा है, एक इंसान सब पहचाना, सारे लॉज उसको मालूम पड़े, लेकिन उसको, उसने अल्लाह को नहीं पहचाना, उसके सारे उलूम बेफायदा हैं। ईमान सारे उलूम का हासिल है, अगर इन उलूम के बाद इंसान को ईमान नहीं मिलता है वो नाकाम है, वो नाकाम है, ये असल इल्म है। इसीलिए अल्लाह ने क्या फरमाया, फ़ालम अन्नहु ला इलाहा
इल्लल्लाह, ऐ नबी आप अच्छी तरह जान लो कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है। सबसे अहम इल्म ये है। असातिज़ा जो चाहे वो मदरसे के असातिज़ा हों या दीनी मदरसा हो या दुनिया मदरसा हो, टीचर हों, उनकी ज़िम्मेदारियों में से सबसे पहली ज़िम्मेदारी ये है कि वो ख़ुद अपने आप को और अपने तलबा को, अपने स्टूडेंट्स को जब भी कायनात की बात बताएं, वो कायनात से आगे गुजर कर अल्लाह के बारे में उनको बताएं। एक मुस्लिम स्कूल में और एक नॉन मुस्लिम स्कूल में फ़र्क क्या होना चाहिए, एक मुस्लिम टीचर में और एक नॉन मुस्लिम टीचर में फ़र्क क्या होना चाहिए। एक नॉन मुस्लिम टीचर जो किसी को नहीं मानता, एथीस्ट है, वो अल्लाह को ही नहीं मानता है, वो बताएगा ये ऐसा होता है, ये ऐसा होता है, ये ऐसा होता है। लेकिन मोमिन बताता है कि देखो अल्लाह ने कुरान में फरमाया, अफला यंज़ुरूना इलल इबिल कैफ़ खुलिकत व इलस समाई कैफ़ रुफ़िअत व इलल जिबाल कैफ़ नुसिबत व इलल अर्द कैफ़ सुतिहत। ये सारी चीज़ें जो अल्लाह ने बयान की हैं, ये क्यों बयान की, क्यों नहीं देखते तुम इनको, देखते नहीं इनको, इनको देख के करना क्या है। इनको देख के आदमी को वाकई समझ में आना चाहिए कि ये तमाम मखलूकात, इनकी एक हिकमत है, इनकी हिकमत, इनमें हिकमत आई क्यों। अरे भाई आप दुनिया में आए और दुनिया पूरी आपके हिसाब से है और कोई बनाने वाला नहीं, ऐसा होता। आप किसी कमरे में अचानक गए, किसी जंगल देहात में गए, आपको पूरा एक रूम मिल गया, आपके लिए पहले से बिल्कुल वहाँ पर बेड बनाया हुआ है, वहाँ पर एसी का इंतज़ाम है, आपके जाते ही एसी शुरू हो गया, और वहाँ से दीवार में से निकल के खाना आपके सामने आया, आपको जो फ्रूट पसंद है वही मिल रहे हैं वहाँ पे, आपको प्यास लगी है जितनी टेम्परेचर वाला पानी चाहिए वही टेम्परेचर का पानी मिल रहा है, आपको जो पीने की चीज़ पसंद है वही मिल रही है, आपको खाना जो बिरयानी चाहिए तो बिरयानी है आपके सामने आ रहा। ऐसा अगर आपको हो, आप क्या कहेंगे, किसको मालूम पड़ गया कि मुझको क्या चाहिए था, या आप ये कहेंगे अपने आप ऐसा होते रहता, आप ऐसा बोलेंगे, आप ऐसा नहीं बोलोगे। आपको तजस्सुस पैदा होगा, वो कौन है जिसने मेरी पसंद को जाना, मेरी ज़रूरत को जाना और पूरा मामला मेरे हिसाब से सजा के रख दिया, इतना आसान कर दिया कि मैं इन चीज़ों को हासिल कर जाऊँ, मेरी ज़रूरत पूरी हो जाए, कौन है वो। वो बड़ा बेगैरत और बदकिरदार आदमी होगा जो खा पी के डकार ले और फिर ये भी ना सोचे कि किसने किया ये, कितना बेगैरत और खुदगर्ज आदमी हो। लेकिन वाकई शरीफ आदमी जो होगा वो फौरन सोचेगा, ढूंढेगा घर के अतराफ, कोई और तो नहीं रहता यहाँ पे कि बाहर गया होगा, देखेंगे उसकी उसकी तबीयत चाहेगी कि वो कौन है जिसने ये सब कुछ किया है। दुनिया के अंदर देखने वाले के अंदर ये चीज़ पैदा होना चाहिए। एक टीचर का काम ये है, कामयाब टीचर वो है जो अपने स्टूडेंट्स को मखलूक में फंसने की बजाय खालिक तक ले जा के छोड़ता है। ये पहली ज़िम्मेदारी है और बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है। एक टीचर की फजीलत, एक मुअल्लिम की फजीलत क्या है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इदा मातल इंसानु इनकता अनहु अमलुहु इल्ला मिन सलाता। जब आदमी मर जाता है तो उसके आमाल का सिलसिला मुनक़ते हो जाता है, आदमी गया, अमल गया, इल्ला मिन सलाता, सिवाय तीन चीज़ों के, इल्ला मिन सदक़तिन जारिया औ इल्मिन युन्तफ़ऊ बिही أو عمل صالح يدعو به أو ولد صالح يدعو له। कि पहली चीज़ ऐसा सदका अपने बाद अपनी ज़िंदगी में कर जाए कि जिसका सवाब इसके मरने के बाद भी इसको मिलता रहे। दो, ऐसा इल्म अपने पीछे छोड़ जाए कि जिससे लोगों को फ़ायदा होता रहे। और तीन, ऐसी औलाद अपने पीछे छोड़ जाए कि जो उसके लिए दुआ करती रहे। इस हदीस में जिसको इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया है, इस हदीस से ये बात मालूम होती है कि आपने फरमाया कि औ इल्म युन्तफ़ऊ बिही, अपने बाद ऐसा इल्म छोड़ जाए जिससे लोगों को फ़ायदा हो। आप बताइए कि यहाँ पर अगर मुजरद इल्म कहा जाता तो उससे नबूवी इल्म मुराद होता, यहाँ दीनी इल्म सिर्फ मुराद नहीं है। क्योंकि आप देखिए कि इल्म जिससे नफ़ा हो, क्यों, दीनी उलूम से नुकसान भी होता है, दीनी उलूम से तो फ़ायदा ही होता है। यहाँ पर कैद क्यों लगाई जा रही है? ऐसा इल्म पीछे छोड़ जाए जिससे फ़ायदा हो, लोगों का नफ़ा हो, ताकि दीनी उलूम के साथ साथ दुनियावी उलूम भी उसमें आ जाएं जो इंसान के फ़ायदे वाले हैं।
आप गौर करें इन अल्फाज पर, यहाँ क्या कहा जा रहा है, अपने बाद ऐसा इल्म छोड़ जाए जो नफ़े वाला हो। जवाब, सवाल यहाँ पर ये पैदा हो रहा है कि क्या दीनी उलूम में ये कैद लगाने की ज़रूरत है कि ऐसा दीन का इल्म छोड़ जाए जिसमें फ़ायदा हो। तो जवाब, कोई आदमी ये पूछ सकता है, अच्छा इससे मालूम हुआ कि दीन का कोई ऐसा इल्म भी जिसमें फ़ायदा नहीं होता है। दीन के तो सारे उलूम फ़ायदे वाले हैं, फिर ये कैद क्यों? ताकि इसमें वो उलूम भी शामिल हो जाएं जो दीनी उलूम के अलावा हैं, कि ऐसा इल्म पीछे छोड़ जाए जो फ़ायदे वाला हो। लिहाजा अगर कोई आदमी ऐसा इल्म अपने पीछे छोड़ता है जो खालिस दीनी नहीं है लेकिन इंसानियत का उसमें फ़ायदा है, जैसे मैथमेटिक्स है, हिसाब है, जिसकी बुनियाद पर बहुत सारे काम किए जा सकते हैं, बिल्डिंग्स बनाई जा सकती हैं और इसके ज़रिए से ज़कात के मामलात हल होते हैं। अब हिसाब किताब का इल्म, क्या नबी हिसाब किताब सिखाने के लिए आए थे? कोई क्लास किसी नबी ने हिसाब किताब का लिया है? नहीं, अम्बिया हिसाब सिखाने के लिए नहीं आते हैं। लेकिन जब आदमी को मैथ्स आएगा, वो स्टूडेंट्स को हिसाब सिखाएगा, हर आदमी को जब हिसाब करना आएगा तो वो आदमी अपने माल की ज़कात निकाल सकता है, वो वारिसों को सही विरासत में से उनका सही हिस्सा वो तकसीम कर सकता है। उसको कैलकुलेशन जब आएगा तो उस कैलकुलेशन की बुनियाद पर वो कर्ज के सिलसिले में, जो उसके यहाँ जॉब कर रहा है उसकी मजदूरी के सिलसिले में, किसी से उसने कुछ लिया है, उसका लेन देन है, सारे मामलात जो हैं वो हल कर सकता है। कब? जब उसके पास मैथ्स है। लिखना पढ़ना, अम्बिया लिखना पढ़ना सिखाने के लिए नहीं आते हैं। अलिफ बाता सिखाने के लिए आए? कभी बैठ के पढ़ाए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अलिफ पढ़ो, बा पढ़ो, ता पढ़ो? नहीं। लेकिन अलिफ बाता जब पढ़ेगा तो फिर कुरान करीम पढ़ना उसके लिए मुमकिन होगा, और इसी तरह से दूसरी किताबें जो हदीस की, वो पढ़ना उसके लिए मुमकिन होगा। ये इल्म के लिए वसाइल हैं, ये अगरचा फी नफ्सी ही मकसूद नहीं है। कोई आदमी अनपढ़ है और वो कुरान हदीस का इल्म हासिल कर ले, कोई मसला नहीं, लेकिन अलिफ बा ता अगर उसने सीखा, वो पढ़ सकता है, लिख सकता है, वो तबलीग कर सकता है, एक इलाके से दूसरे इलाके में कुछ बात लिख के भेज सकता है, वो हदीसों को लिख कर उसको महफूज कर सकता है अपनी बाद की नस्ल में। तो अगरचे लिखने का इल्म फ़ी नफ्सी ही मकसूद नहीं है कि कोई न लिखना पढ़ना जानता हो वो आदमी जहन्नम में जाएगा, ऐसा नहीं है। लेकिन ये इल्म जिसके पास है, वो आदमी इल्म की हिफाजत और इल्म की इशात दोनों की जिम्मेदारी अदा कर सकता है। आपको लिखना आता है, आप बैठे हैं मसलन दीनी दर्स में और आपको लिखना आता है, आप वो बातें जो कुरान और सुन्नत की हैं आप उसको लिख रहे हैं, आपने उसको महफूज किया है। अब आप ले जाकर किसी और को वो बात और मज़ीद तफसील के साथ लिख के किसी को पहुँचा सकते हो। तो आपने लिखना पढ़ना सीखा, वो शख्स जिसने इस नीयत के साथ आपको लिखना पढ़ना सिखाया था कि ये बच्चा जाके कल को दीन का इल्म फैलाने का ज़रिया बने, लोगों को पढ़ना लिखने सिखाए, जिसने इस नीयत से आपको पढ़ाया था, उसको आपके इस लिखने का, पढ़ने का, फैलाने का सवाब मिलेगा। बैठे बैठे आपको कितना सवाब मिल रहा है सिर्फ एक नीयत की बुनियाद पर। अब टीचर अगर ये सोचे भाई पढ़ाना है किसी तरह से 8 घंटे 6 घंटे, ये सारे इंसानी शयातीन बच्चे, मैं खुद पढ़ा चुका हूँ स्कूल में, टीचर को मालूम होता है बच्चे क्या होते हैं, यानी हर घर का एक शरारती बच्चा एक क्लास में वो सब जमा हो जाएं, आप सोचिए नूरुन अला नूर। तो बास टीचर को तो फिक्र होती मेरा फुला क्लास में मेरा भी लेक्चर है, ये फुला क्लास के बच्चे बहुत शरारती हैं, तो बास टीचर खुद परेशान होते, भोले वाले किस्म के टीचर भी होते हैं, परेशान हो जाते हैं वो कि इस क्लास में वो घबरा जाते हैं कि क्या करूँ मैं इनको जाके, ऐसे ऐसे सवाल पूछते बच्चे जो टीचर जवाब नहीं दे पाता है। तो टीचर को मालूम होता है स्टूडेंट्स क्या बला है। तो अब अगर वो आदमी ये सोचे टीचर कि मुझको क्लास में जाना है, 1:45 के मेरे लेक्चर्स हैं, क्लासेस हैं, किसी तरह से कुछ भी वक्त निकाल दो, महीना ख़त्म कर दो, तनख्वाह फिर मिलने वाली है। ये आदमी अपनी ज़िम्मेदारी में अल्लाह के नज़दीक भी खयानत कर रहा है। ये आदमी क्या कर रहा है? ये खाइन है। क्यों? इसलिए कि कुल लुकुम रा, आप सुन रहे थे अभी हदीस, कुल लुकुम रा व कुल लुकुम मसूलुन अन रईयतिही, तुम में से हर एक सरपरस्त है, निगरान है, जिसको आप राई किसको कहते हैं, चरवाहे को, जो बकरियां चराता है, चौपाए चराता है, उसकी ज़िम्मेदारी होती है कि हर बकरी का ख्याल रखें।
कोई भेड़िया आके उसको उठा के ना ले जाए, उसको हर एक बकरी की हिफाजत करनी होती है, उसको बिल्कुल चौकन्ना रहना पड़ता है, वो जिम्मेदार होता है। अगर एक भी बकरी भेड़िया उठा के ले गया, बकरियों का मालिक उससे पूछेगा मेरी बकरी कहाँ है, तो उसको मैंने जिम्मेदारी दी थी उसको संभालने की, क्यों नहीं संभाला तूने? वो भेड़िए का नाम लेके शिकायत नहीं कर सकता है, ठीक है भेड़िया, लेकिन तुझको चरवाह बनाया क्यों मैंने? इसीलिए कि तू इनकी निगरानी करे, इनकी हिफाजत करे। कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयतिही, तुम में से हर एक सरपरस्त है उसके मातहतों के बारे में, उससे सवाल होगा, पूछ होगी, क़यामत के दिन उसको पकड़ा जाएगा उसकी बुनियाद पर। अगर जिम्मेदारी पूरी की पास हो जाएगा, जिम्मेदारी पूरी नहीं की फेल हो जाएगा। चाहे सारे बच्चों को इसने पास किया हो, ये फेल हो सकता है, क्यों? इसलिए कि जो पास होने लायक नहीं था उसके बाप से डर के पास किया, उसका बाप गुंडा है, अगर पास नहीं किया इसको तो मुझको फेल कर देगा वो, है कि नहीं? या ये बच्चा मेरा 5 लाख के बराबर देता है, पढ़ता नहीं है। अब टीचर भी अजीब अजीब एक एक किस्म के नमूने के होते हैं, क्योंकि आप लोग पढ़ाते भी हैं और पढ़ भी चुके हैं। ये मेरा बच्चा बहुत प्यारा है, जा बेटा पान ले गया, गया वो पान लाने, अब क्लास चल रहा है, यहाँ पर पढ़ रहे, अब वो आया ना, उसको हिसाब आता है ना किताब आती है, अब वो अब फेवरेट है टीचर का, क्यों? इसलिए कि लाता है और बताता नहीं है, प्रिंसिपल को नहीं बताता है कहाँ गया, जाता है तो बोलता है चौक लाने जा रहा, लेके आता है पान, सिगरेट, बीड़ी, तंबाकू सब लेके आता है। ऐसे भी टीचर्स होते हैं, और वो बच्चा हमेशा पास होता रहता है, माँ बाप खुश, मेरा बच्चा कितना पढ़ रहा है, पास हो रहा है। जब बच्चे को बाप ने दिया ये पढ़ जरा किताब, तो सीधी पकड़ूँ कि उल्टी पकड़ूँ सोच रहा हो, तो तू अगली क्लास में 10वीं तक कैसे आया? बोले भेजे तो आया, मुझको क्या मालूम कैसे आया, मुझको अगली क्लास में भेजते रहे, ना तुमने चेक किया, ना नाना ने, ना दादी ने, ना किसी ने, अब अचानक 10वीं में आके इम्तिहान ले रहे हो, तो कैसा मालूम पड़ेगा मुझको क्या है? बच्चे होते हैं 10वीं तक के बच्चे होते हैं, उनको उर्दू पढ़ना नहीं आता है, किसके एहसान से? टीचर के एहसान से, टीचर की मेहरबानी होती है। ये कौम के साथ हम लोग खयानत कर रहे हैं, हम कौम को ऐसा प्रोडक्ट सप्लाई कर रहे हैं जो नालायक प्रोडक्ट है, एकदम लायक नहीं है, वो आगे जाके क्या काम करेगा? लायक नहीं है वो, कौम की खिदमत करने लायक नहीं है वो, आगे बढ़ने लायक नहीं है। बाद में जाके वो बद्दुआ देता टीचर को, अगर मुझको पहले ही वो लोग फेल करते तो मैं और पढ़ाई करके आगे बढ़ता, पास करते रहे, ऐसा वक्त आया, अब आगे जाके मैं जब पढ़ रहा हूँ कॉलेज में तो एक भी चीज़ समझ में नहीं आ रही, क्यों? इसलिए कि इंग्लिश कुछ भी नहीं आता मुझको, कुछ नहीं आ रहा, सबको घबरा के देख रहा, नाम पूछे तो एड्रेस बता रहा, एड्रेस पूछे तो नाम बता रहा। कितने बच्चे आप जानते हैं, कितने बच्चे टीचर्स के पास करने की वजह से उनका फ्यूचर फेल हो जाता है, 10वीं तक यूं ही पास कर दिया उनको, और उसके बाद में जब कॉलेज में गए तो वहाँ पे इंग्लिश समझ में आ रही नहीं, बल्कि ये भी समझ रहा नहीं कौन सी जबान बोल रहा हूँ। अब जब नहीं समझ में आता है वो बच्चा क्या करता है, बार बार टीचर सवाल पूछता है, कौन बेइज्जत हो भाई? और उसमें पहले तो सिर्फ लड़कों की स्कूल में था, अब कॉलेज में लड़कियाँ भी आ गई, अब अपना नाम खराब हो रहा है, अब क्या करता है वो, अब अपना नाम बचाने के लिए, इज्जत बचाने के लिए उसके क्लास में ही जाता नहीं है, कैंटीन में अपना वक्त बर्बाद करता है, फिल्में देखने जाता है, और इसी तरह से माँ बाप को कुछ पता नहीं, मेरा बच्चा हज़ारों से माँ बाप खर्च कर रहे हैं, कॉलेज जा रहा है लेकिन कॉलेज नहीं है, थिएटर जा रहा है, ये कैंटीन जा रहा है, ये पिकनिक पे जा रहा है, और फिर अचानक उसके बाद में एक वक्त आता है कुछ जब फेल हो जाता है, फिर उसके बाद में वो आगे बढ़ने लायक नहीं रहता है, फिर वो रिक्शा चलाना शुरू करता है, फिर वो किसी मैकेनिक के हाथ के नीचे 4 गालियां खा के गाड़ी बनाना सीखता है, तो या तो वो इंजीनियर बनता है तो पायलट बनता है, यही उसके पास बच जाता है। ये पेशे गलत नहीं हैं, लेकिन जब इससे आगे वो बढ़ सकता था तो इसने इतने पे क्यों इक्तफा किया उसने? अगर वो लोगों की टूटी गाड़ियां बना रहा है, ये वो नई भी गाड़ी बना सकता था, अगर वो रिक्शा चला रहा है तो वो प्लेन भी चला सकता था, रिक्शा चलाना गलत नहीं है लेकिन इससे आगे जा सकता था, क्यों नहीं गया? उसको हमने लायक नहीं बनाया, उसको हमने गड़बड़ कर दिया, वो फॉल्टी प्रोडक्ट क्यों निकला? हमारी लापरवाही की वजह से। टीचर की बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, बाज़ों का टीचर पे लोड होता है, मेरी क्लास के बच्चे अगर फेल हो गए तो मेरा नाम ख़राब क्या होगा, पढ़ाता नहीं है, तो टीचर कहाँ खड़ा होता है? दरवाजे पर,
और देखता है प्यून आ रहा नहीं आ रहा, प्रिंसिपल आ रहा नहीं आ रहा, पूरा कॉरिडोर खाली है, बच्चों से कहता है हाँ शुरू हो जाओ, फिर कोई यहाँ से निकालता, कोई यहाँ से निकालता, कोई बगल में से निकालता, हाँ कोई यहाँ से एंड्रॉइड से निकालता है, शुरू लिख रहे हैं ऐसे पर्चे लिखते हैं कि कोई बाहर का आदमी हो तो टीचर ने लिखा है या स्टूडेंट ने लिखा है समझ नहीं सकेगा, इतने अच्छे पर्चे। लेकिन वो बच्चा उसका हम फ्यूचर ख़राब कर रहे हैं, हम उसको पास नहीं कर रहे हैं, हम उसको आज पास कर रहे हैं, उसको हमेशा के लिए हम फेल कर रहे हैं। आप ऐसी मेहनत उसके ऊपर करो कि आपको पसीना आ जाए, ऐसी मेहनत आप, आपके हाथ में अमानत है कौम की, आपके हाथ में कौम की अमानत है। एक बच्चा कल जाके क्या बन सकता है आप नहीं बोल सकते। बाद का टीचर इतने खुश होते जब बूढ़े हो जाते हैं टीचर, कोई बच्चा उनको मिलता है, याद है सर मुझको पहचाना आपने, नहीं पहचाना, वो मुझको एक बार आपने बहुत मारा था, याद है आपको मेरी हड्डी टूटी थी, अच्छा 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 वो बच्चा है क्या, माफ़ करना, वरना माफ़ नहीं मैं सुधर गया आपके मारने से, आप लोग मत मारो किसी को ऐसा हड्डी टूटने तक। लेकिन ऐसा होता है कि एक बच्चा बाद में मिलता, क्या चल रहा है तेरा, बोलता मैं फुला इसमें बड़ी कंपनी का मैं आज ये हूँ चेयरमैन हूँ, कितना खुशी होती है उसको, वो दीनदार भी है वो चेयरमैन भी है, कितना खुश होता है टीचर कि मेरी मेहनत का फल मुझको मिला है, इससे ज़्यादा उसको क्या चाहिए कि उसने कौम को ऐसे अफराद दिए। बोलता मैं खुद कंपनी चला रहा हूँ और मैं अपनी कंपनी में, मेरी कंपनी में 1000 आदमी काम करते हैं, एक घर मेरे ज़रिए अल्लाह के, अल्लाह ताला ने मुझको ज़रिया बनाया कि मेरे ज़रिए से 1000 घर जो हैं खाते पीते हैं। ये टीचर, ये गैरतमंद टीचर जिसने उसका कुछ खाया नहीं, उसको पढ़ाया और उसकी लापरवाही पर उसको समझाया सिखाया पढ़ाया, अपने बेटे की तरह उससे सुलूक किया, नहीं माना तो एक दो बार धुलाई भी कर दी उसकी, तड़प के अंदर से तलतला के उसकी पिटाई भी कर दी कि तू पास हो क्यों फेल हो रहा, तू सलाहियतमंद है, तू शरारत क्यों करता है, तू पढ़, तेरे अंदर है उतनी सलाहियत कि तू आगे बढ़ सकता है। क्योंकि शरारती बच्चे अक्सर बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, क्योंकि शरारत के लिए इंटेलिजेंस चाहिए। देखिए देखने का एक जाविया ये है, ये बहुत शरारती है, कुछ काम का नहीं है, ये बहुत काम का है, ये आटे का गोला नहीं है, ये बहुत काम का है। क्योंकि शरारत करने के लिए अकलमंदी चाहिए, अकलमंद आदमी शरारत कर सकता ना, टीचर को काम पे लगा रहा तो इतना भोला भाला बच्चा है वो वो बहुत इंटेलिजेंट, आपका कसूर है आप उसको जीत नहीं पाए, आप उसको अपना बनाते अगर तो आप उससे बहुत काम करा सकते थे। बाद औकात ऐसा होता है बहुत शरारती बच्चा है, इधर बेटा इधर, तो एक काम कर मैं बाहर जा रहा हूँ, तो यहाँ मॉनिटर खड़ा हो जाए, पूरी क्लास में देखना कोई शरारत करे मुझको बताना, वो एकदम शरीफ बन जाता, क्यों उसको पोस्ट मिली है आज, वो शरीफ बन जाता है, उस पर थोड़ा एतमाद, कभी गलती कर दिया इधर बेटा ऐसा नहीं करना तूने गलत किया, ऐसा नहीं होना चाहिए, एक काम कर ऐसा ऐसा किया कर, क्या नहीं आता तुझको नहीं आता इसलिए शरारत कर रहा है, ठीक है एक काम कर रोज़ाना मैं तुझको आधा घंटा देता हूँ पढ़ेगा, तू पढ़ता होगा तो मैं पढ़ाऊँगा, हाँ ठीक है पढ़ूँगा बैठ, खिलाया उसको थोड़ा बहुत, हफ्ता भर उसको खिलाता रहा, उसके बाद बंद किया, अब आने की आदत हो गई उसको, पढ़ने लगा वो, थोड़ा बहुत पढ़ा दिया उसको, थोड़ी जिम्मेदारी दे दी उसको, प्यार मोहब्बत से उसको, कोई डांट दिया उसको, माँ बाप ने उसको डांटा कहा नहीं छोड़ो हम उसको, मेरी जिम्मेदारी ठीक है आप उसको मत पिटाई करो। बाद अवकात क्लास में पेरेंट्स आते हैं, बच्चे के सिलसिले में पेरेंट्स से टीचर शिकायत करता है, देखिए कभी उसका फ़ायदा होता भी है, लेकिन कभी ऐसा होता है कि टीचर ने पेरेंट्स के सामने माँ बाप के सामने शिकायत की, अब बाप एकदम जल्लाद, अक्सर जल्लाद बाप के बच्चे बहुत शरारती होते हैं क्योंकि वो घर की मुसीबत बाहर निकालते हैं स्कूल में, अब वो क्या कर रहा है, बाप ने देखा अच्छा ऐसा करता है, अब बाप को तो टाइम मिला है आज आने के लिए, कभी टाइम मिलता नहीं घर पे, तो कभी चेक नहीं करता बच्चा क्या कर रहा है, बस सुनना था टीचर से अच्छा मेरा बच्चा शरारत करता है मेरा नाम खराब करता है, ये फिक्र नहीं कि बच्चे का क्या हो रहा, मैं ध्यान नहीं दे रहा बच्चे पे, बाप भी क्या सोचता है टीचर की बातें मुझको सुननी पड़ी, वहीं तमाचे लगाना शुरू करता है, बहुत धुलाई कर देता बच्चे की, वो बिल्कुल पूरी क्लास के सामने जब मार खा रहा है बच्चा, उसके अंदर बगावत पैदा होती है, अच्छा मुझको जलील करने का जरिया ये टीचर बना, अच्छा मैं भी देखता हूँ, मैं बराबर देखता हूँ तुमको क्या करना है मुझको मालूम है, जिंदगी भर वो भूलता नहीं इस तरह की चीज़ें। उसकी बजाय टीचर कहे कि ठीक है थोड़ा कमज़ोर है, थोड़ी मेहनत की ज़रूरत है और अच्छा बच्चा है ये, मैं ध्यान दूंगा उसके ऊपर, बाप के सामने बच्चे की उसने क्या की, बचा लिया उसको।
आप उसको कॉन्फिडेंस में ले सकता है। इधर आ, बाद में क्लास होने के बाद उसको बिठाया, बैठ इधर, तेरे वाले सब आए थे, देख तेरे बारे में सब पूछ रहे थे। अगर मैं ऐसा बताता उनको, धुलाई होती कि नहीं होता? हाँ होती, बहुत धुलाई होती, यहाँ तो होती होती, घर पे भी होती, घर पे डबल होती है, यहाँ खड़े होके घर पे उल्टा लटका के। मैंने तुझको बचाया, क्यों बचाया? इसलिए बचाया कि तेरे पास अभी भी मौका बाकी है, तो पढ़ना चाहेगा, देख ऐसा ऐसा करेगा तेरी ज़िंदगी चली जाएगी, तेरे स्टूडेंट दूसरे तेरे साथ में है वो आगे निकल जाएंगे, तू नहीं कर पाएगा। आज तू शरारत करके मजाक कर रहा है, कल ये तेरी शरारत करके मजाक बनाएंगे तेरा। चाहिए तुझको ऐसा? नहीं। क्या कर सकता है तू? ये कर सकता है, एक काम कर, ऐसा ऐसा कर, ठीक है? तो कम से कम इतने मार्क्स तो ले, तेरे अंदर पोटेंशियल है, उसकी हौसला अफजाई करना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, यस्सिरु वला तुअस्सिरु व बशिरु वला तुनफ्फिरु। लोगों के लिए तालीम में आसानी पैदा करो, मुश्किल मत बनाओ उसको, और लोगों को रगबत दिलाओ, नफरत मत दिलाओ। और एक रिवायत में आपने मुस्नद अहमद की रिवायत में फरमाया कि وَإِذَا غَضِبَ أَحَدُكُمْ فَلْيَسْكُتْ وَإِذَا غَضِبَ أَحَدُكُمْ فَلْيَسْكُتْ। इतनी जाम हदीस है ये। आपने फरमाया अल्लिमु, लोगों को सिखाओ, وَيَسِّرُوا وَلَا تُعَسِّرُوا, लोगों को इल्म दो, उनके लिए आसानी पैदा करो, उनके लिए मुश्किल मत बनाओ। टीचर सोचता नहीं स्टूडेंट को समझ रहा है कि नहीं समझ रहा है, वो अपनी ड्यूटी पूरी करना है उसको, इतने दिन में इतना सिलेबस ख़त्म करना है, आंधी आए तूफान आए मुझको ये ख़त्म करना है, वरना मेरा नाम ख़राब होगा, जब टीचर्स में बैठूंगा मेरा नाम ख़राब होगा। ये टीचर नहीं है, ये बिजनेसमैन है, ये पढ़ा के उसके जिम्मेदारी पूरी कर रहा है। और ये हमारा एजुकेशन सिस्टम भी ऐसा मुसीबत है कि हमारे एजुकेशन सिस्टम में 50% ज़रूरी इल्म है तो 50% गैर ज़रूरी इल्म है, ऐसी चीज़ें जो प्रैक्टिकल लाइफ में काम आने वाली भी नहीं है। अब वही सिखाते रहो, सिलेबस पूरा करो, वो सिलेबस में इतना ज़्यादा फंस जाता है टीचर और स्टूडेंट्स भी कि एक्स्ट्रा क्लास करके भी उससे निजात नहीं मिल पाती लोगों को, फिर भी कुछ रह जाता है। बाहर मुल्कों में ऐसा सिस्टम नहीं है। बाहर मुल्कों में कैसा सिस्टम है, बच्चे की सलाहियत, फिर वहाँ पर कितना उसको पढ़ाना चाहिए, फिर वसाइल कौन कौन से इस्तेमाल करना चाहिए, फिर बच्चे को प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट्स देना चाहिए ताकि खुद सोचे। हमारे यहाँ खुद सोचने के लिए टाइम ही नहीं है, ना टीचर को है ना स्टूडेंट को है। ये ऐसा टीचर अगर स्टूडेंट ज़्यादा कुछ पूछे, ऐसा है कॉपी करो याद करो, इसको ज़्यादा डीप जाओ मत, इतना टाइम अपने पास है नहीं, मुझको पूरा चैप्टर ख़त्म करना है, इतने सारे सवाल अब उसे जाके पूछो। ये जो टीचर, ये जो सिस्टम है एजुकेशन का, ये मुसीबत है। टीचर्स की भी एक मजबूरी है, वो भी अगर वाकई अगर सिलेबस ख़त्म नहीं करते हैं तो उनके लिए भी मुसीबत हो जाती है। सर पे प्रिंसिपल साहब होते हैं, ख़त्म नहीं हुआ तुमको फायर कर देंगे, या तुम्हारी तनख्वाह में से कुछ मुसीबत तुमको पेश आएगी, या तुम्हारा नाम ख़राब होगा, या प्रमोशन तुमको नहीं मिलेगी। टीचर कहता कौम का छोड़ो घर का सोचो, कौम आने वाली नहीं मेरे लिए, घर मेरी मुसीबत है, मुझको तनख्वाह मेरी जो भी मिलेगी, मुझको लाइट का बिल भरना है, मुझको पानी का बिल भरना है, मुझको घर के मामला हल करने, घर के अंदर ज़रूरत की चीज़ें लानी है मुझको, वो पढ़ाता, यही हमारा चल रहा है। इसमें ये कर सकते हैं हम लोग, टीचर्स ये कर सकते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तर्ज तालीम, देखिए मैं इस पर दर्स एक ले चुका हूँ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तालीमी अंदाज़, आप कैसे तालीम देते थे। ऐसी कई किताबें हैं, मैं बेंगलोर जा रहा था, रास्ते में मुझको एक किताब मिली, थोड़ा वक्त था मेरे पास तो टहलते देखा मैंने, किताबों का एक यानी बुक स्टॉल था वहाँ पे, उसमें किताब छोटी सी मिली, आप अपने बच्चे को पढ़ना कैसे सिखाएं जो नहीं पढ़ता। गैर मुस्लिमों ने इतनी कोशिश की है, आप कुरान तो छोड़िए, मैं दीनी इस पस मंज़र में बात नहीं कर रहा हूँ फिल वक्त, क्योंकि मुझे मालूम है टीचर्स हैं, मैंने इब्तदाई बात बयान करने के बाद में ये दूसरी चीज़ें बयान कर रहा हूँ कि हमारे पास मेथडोलॉजी नहीं है पढ़ाने के लिए। हम जो रस्मी किस्म के जो यानी पुराना तरीका चल रहा है ज़बरदस्ती का, उसी पे हम लोग चल रहे हैं। क्यों? इसलिए कि हम कुछ क्रिएटिविटी हमारे अंदर नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आप तालीमी अंदाज़ अगर देखोगे, वाकई आपको फ़ील होगा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने अच्छे मुअल्लिम थे। खुद आपने फरमाया इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमन, मुझको अल्लाह ताला ने मुअल्लिम बनाकर भेजा है। और अल्लाह ताला ने खुद फरमाया कि युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा,
कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को किताब और हिकमत की तालीम देते हैं। आप विजडम वाले थे, बस इतना नहीं है, आप विजडम के टीचर थे, आप हिकमत दिए गए थे, सिर्फ इतना नहीं है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिकमत के प्रोफेसर थे, आप हिकमत सिखाने के लिए आए थे, प्रोफेसर आपकी जूती में है, आप उससे बढ़ के थे, आप नबी और रसूल थे अल्लाह के, इतने बड़े आप मुअल्लिम थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतरीन तरीके से सिखाते थे। कभी आप सवाल पूछ लेते, सबका तजस्सुस आ गया, क्यूरियोसिटी पैदा हुई, हमारे यहाँ क्यूरियोसिटी स्टूडेंट्स पे पैदा करना टीचर समझता है अपना वक्त ज़ाया कर रहा है। आप सवाल खड़ा करते थे, बताओ मुफलिस कौन है, कोई ये जवाब दे रहा, कोई ये जवाब दे रहा, कोई ये जवाब दे रहा। देखिए ये तरीका आज गैर मुस्लिमों ने वेस्ट में ये अपनाया गया है, एक क्वेश्चन खड़ा करो, उसके बाद जवाब लो, उसके बाद क्लेरिफिकेशन फैसला दो, ये किसका तरीका है? ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है। आज कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में ये तरीका अपनाया जा रहा है, जस्टिस हार्वर्ड वेबसाइट है उसके ऊपर आप जाके देखिए, वो जो बड़ा प्रोफेसर है विलियम सैंडल्स या कुछ नाम उसका है, वो क्या करता है, क्लास में आता है और इंटरनेशनल उसको इज्जत मिली इसी वजह से, कानून के बारे में गुफ्तगू करता है, वो क्या करता है, क्लास में आता है और यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं उसमें, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी किसी को मालूम होगा नहीं भी होगा, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी, वो खड़ा होता है, कुछ क्वेश्चंस खड़े करता है, उसके बाद स्टूडेंट से क्या कहता है, इसके बारे में कौन जवाब देगा आप में से, कहता वो फला जवाब, उसका जवाब सुनता है, स्टूडेंट्स भी पूछता कौन इससे इत्तेफाक रखता है, कौन इससे इख्तलाफ करता है, उनके जवाब सुनता है, पूछता है किसका जवाब सही है, किस ये क्यों सही है, ये क्यों सही है, डिस्कशन, उसके बाद फिर खुद उसके बारे में जवाब देता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1400 साल पहले कर चुके हैं इसको, ये एक मिसाल मैंने दी है, आप देखिए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका तालीम क्या था। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में टीचर्स जो हैं, इनके पास इंसानियत के बेहतरीन मुअल्लिम का उसवा अगर नहीं है, फेल हैं वो, फिर दुनिया की कोई भी किताब आप पढ़ो, सारी इंसानियत को, अरब जैसा इलाका आप गौर करो कैसा इलाका था, लोग बरहना काबा का तवाफ करने वाले, अपने हाथों से अपनी बच्चियों को दफन करने वाले, आज आप कर सकते हैं, वो लोग करने वाले, बेजा छोटी छोटी बातों पे जंगे करने वाले, खून पीने वाले, ऊँट जिंदा है उसका गोश्त काट के खाने वाले, खजूर का ढेर बना के उसकी इबादत करने वाले, क्या नहीं करने वाले, आप सोचिए वो लोग, उनको कैसे इंसान बनाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कैसे लोगों को ट्रेन किया आप, कैसे, और छोटे नहीं बड़े बड़े लोग थे वो, उम्र होने के बाद भी वैसे ही थे वो, यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला जैसे लोग भी थे, और ऐसे भी लोग थे जो आपके पास आते थे और आपकी चादर खींचते थे और बोलते थे हमको कुछ पैसा दो, ऐसे लोग भी थे, आपने देखा पलट के आदमी को, आप हंस दिए और आपने कहा दो इसको कुछ दो, तो आप हर किस्म का आदमी आपके पास, कैसा बनाया आपने उनको बेहतरीन इंसान, आपने खाली उनको इल्म नहीं दिया, आपने उनको किरदार भी दिया, ये टीचर की और एक जिम्मेदारी है। हम क्या कर रहे हैं, फिज़िक्स निकालो, फिज़िक्स की किताब पेज नंबर ये, चैप्टर नंबर ये, ख़त्म, पढ़ाना शुरू किए, ख़त्म, कल के लिए होमवर्क इतना है, बोर्ड पे लिख दिए, जो नहीं लाएगा उसको बाहर धूप में खड़ा किया जाएगा, खलास हो गया, ख़त्म, ये हमारा एजुकेशन है। हम इंसान को मशीन बना रहे हैं, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जानवर नुमा इंसान को इंसान से बेहतर इंसान बनाया है, वाकई इंसान बनाया है, क्योंकि शिर्क में पड़ा हुआ इंसान जानवर की तरह है, अपने माल और मायाद के बारे में न सोचकर अमल करने वाला आदमी, अंधेपन पे चलने वाला आदमी जानवर से भी गया गुजरा है। अल्लाह ने फरमाया कि ये जानवरों की तरह है, बल्कि अल्लाह ने फरमाया कि बल हम अदल, इससे गए गुजरे हैं, उस दौर से निकाला अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। टीचर की जिम्मेदारी है कि स्टूडेंट्स को नॉलेज देने के साथ साथ कैरेक्टर भी दें, और वही टीचर स्टूडेंट्स को कैरेक्टर दे सकता है जिसके पास कैरेक्टर है। शेख अल-अल्बानी कहते हैं फाकिदु शय ला युती, महरूम अता नहीं कर सकता है। आप जिसकी जेब में कुछ नहीं है
वो किसी फ़कीर को कुछ दे सकता है सिवाय धोखे के? जेब में हाथ डाला, निकाला, दिया। बोले कहाँ है? बोले मेरे पास कहाँ है, तुझको कहाँ से दूँ? तो मेरे पास ही नहीं तो तुझको कहाँ से दूँ मैं? जो खुद महरूम हो वो क्या अता करेगा? जो टीचर जिसके सामने सिर्फ अपनी फिक्र हो, जिसके सामने कौम और उम्मत और इंसानियत की फिक्र नहीं हो, क्या करेगा? इतना बड़ा मनसिब है उसका, कितनी बड़ी जगह पर है वो। मुसलमानों के अलावा दूसरे तो पूजा करते हैं टीचर की, इतना बड़ा मानते हैं उनको, हमारे यहाँ जायज़ नहीं है। लेकिन आप सोचें कि इंसानियत इतनी आगे जा चुकी है, उनके नज़दीक टीचर का इतना बड़ा मर्तबा होता है। और वाकई उलमा का मकाम, असातिज़ा का मकाम बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा है। क्योंकि जो स्टूडेंट्स उनके पास पढ़ के जाते हैं, अगर वाकई वो अच्छे इंसान बनते हैं, ये जगह पे बैठ के इनकी पेंशन ख़त्म हो जाएगी, लेकिन इनका अजर ख़त्म नहीं होगा, क्योंकि इनके मरने के बाद पेंशन नहीं मिलती इनको। मिलती कब्र में भी आ रही, जाक ला बेटा डाल रहा, सुराख एक रखे हुआ उसमें, लो दादा जान नाना जान, आ रहा नहीं आता। मर गया, पेंशन किसको जाती? बेटे को। टेंशन इसको आता है, कब्र के सवालात का, हशर के सवालात का टेंशन लेके जाता है, पेंशन पीछे छोड़ के जाता है। लेकिन अगर वाकई वो मालिम अच्छा था, उसने बच्चों को, स्टूडेंट्स को, चाहे वो स्कूल का टीचर हो, चाहे वो कॉलेज का टीचर हो, अगर अपना कैरेक्टर उसने स्टूडेंट्स को दिया, अगर अखलाक उसने सिखाए बच्चों को, उसने बच्चों को अल्लाह से जोड़ा, उसने बच्चों को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जोड़ा, उसने बच्चों को बाखलाक बनाया, उसने बच्चों को लड़ने की बजाय आपस में मिलकर काम करने वाला बनाया, उसने बच्चों को एक दूसरे का दुश्मन बनने की बजाय एक दूसरे का हमदर्द बनाया, उसने बच्चों को एक दूसरे से कम्पीट करना सिखाया लेकिन हसद के बगैर, बहुत मुश्किल है, जेलसी के बगैर कम्पीट करना है क्या? आता ऐसा, कितनी बड़ी चीज़ है। बच्चों में हसद होता है, हसद से निकल कर उनको कम्पीट करने वाला, पॉजिटिव माइंडेड बनाना उनको, स्टूडेंट्स को, वो दुनिया में जाके क्या करेंगे और कितने नतायज उसके अच्छे आएंगे, कितनों को इस्लाम से जोड़ने वाले वो बनेंगे, सब का अजर आपको जाएगा। लेकिन वाकई कब होगा ये? जब आदमी अपनी जिम्मेदारी निभाए। तो आप देखिए अल्लाह ताला क्या फरमाता है, لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين। अल्लाह ताला ने बहुत बड़ा एहसान किया जो मुसलमानों में, ईमान वालों में उन्हीं में से एक रसूल भेजा, इंसान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या करते हैं ये रसूल? चार काम करते हैं। अरब का पूरा इनकलाब, अरब के अंदर पूरी ये जो तब्दीली आई, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन चार कामों से आई, और उसके अलावा कुछ चीज़ें, लेकिन बुनियादी तौर पर ये चार चीज़ें थी। क्या है वो? यतलु अलैहिम आयाती ही, अल्लाह की आयतें पढ़कर सुनाते हैं, अल्लाह की तरफ से जो मतन क़ुरान का आया है उसको जैसा आया वैसा पहुँचाते हैं, अमानत अदा करते हैं। एक तबलीग क़ुरान, तबलीग वही। नंबर दो, वयुज़क्कीहिम, और उनका तज़किया करते हैं, यानी बातिल अफकार से और बातिल अखलाक से उनको पाक करते हैं। वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा, और उनको अल्लाह की किताब क़ुरान और हिकमत की तालीम देते हैं। मालूम हुआ कि क़ुरान का पहुंचा देना एक काम है, क़ुरान का तफसीलन समझाना एक काम है, और इसके बाद उनको उस पर अमल करने लायक बनाना ये भी एक काम है। तबलीग, जिसको तिलावत आप कहेंगे, तिलावत आयात, इसी तरह से तफहीम आयात, तफहीम वही, और इसके बाद में उस पर तामील की सलाहियत पैदा करना अफराद में, अमल करने वाला बनाना उनको। मालूम हुआ कि सिर्फ मुअल्लिम का काम पढ़ा देना नहीं होता है, बल्कि आगे बढ़ाना होता है। इल्म में आगे बढ़ रहे बढ़ रहे बढ़ रहे, कैरेक्टर जिधर का उधर है, क्या फ़ायदा? स्टूडेंट्स में आप किरदार पैदा करें, और वही आदमी किरदार पैदा कर सकता है जिसके पास खुद किरदार हो। आप उनके सामने झूठ से बचें, धोखे से बचें, जुल्म से बचें। बीवी से घर पे झगड़ा हुआ, क्लास में आके धुलाई शुरू कर दी बात करने वाले को, रोज़ बात करते, कभी मारती नहीं, आज क्यों मार? किसी स्टूडेंट को आपस में बात कर रहे पीछे,
बुलाए, दर बुला के खूब धुलाई उसकी कभी, क्यों प्रिंसिपल ने आज इसको डांटा है, लेट क्यों आया आप। अब उसका गुस्सा किधर निकाला, बच्चे पर। वो बच्चा बिगड़ जाएगा, वो सोचेगा ये जुल्म कर रहा है मेरे ऊपर, मैं अकेला थोड़ी बात कर रहा हूँ, इतने सब बात कर रहे हैं, मुझको क्यों पिटाई, मेरी क्यों पिटाई। तो टीचर से जब उसूलों को तोड़ना बच्चा देखता है तो वो उसूलों को तोड़ना सीखता है, क्योंकि वो उसका स्टूडेंट है, उसके लिए बहुत बड़ा मकाम रखता है। मैंने अपनी ज़िंदगी में देखा हूँ स्टूडेंट्स के बारे में, स्कूल में जब मैं पढ़ाता था, बच्चे माँ बाप से इतने नहीं जुड़े होते हैं जितने टीचर से जुड़े होते हैं, इसलिए कि वो माँ बाप की वो बातें टीचर को बताते हैं, हमारे अबू ऐसा ऐसा करते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए ना, आपने तो बताया था ऐसा नहीं करना, हमारे अबू को बताया तो मेरी धुलाई करती है, आपने बताया टीवी मत देखो, टीवी में ऐसी ऐसी चीज़ें होती हैं, घर पे जाके मैंने सीखा तो चल बेवकूफ़ की तरफ, इस तरह से टीचर को आके बताते हैं। फिर एक बच्ची थी, खुद बताई, मैं आँख बन करके बैठी, नहीं देखी मैंने। ऐसे भी बच्चे होते हैं जो इतना सुनते हैं टीचर की बात को, हम नाकदरी से उस पौधे को ज़ाय कर देते हैं। एक बच्चा कल जाके क्या बनेगा, आप क्या बोल सकते हैं उसको, कल जाके बहुत बड़ा इंसान बन सकता है, पूरी इंसानियत का रहनुमा बन सकता है, पूरी इंसानियत को बहुत बड़ी मुसीबत से बचाने वाला इंसान वो बन सकता है, आपके हाथ में वो है। अब आपके ऊपर क्या बनाना, बनाओ उसको, आपके ऊपर है उसको आप क्या बनाते हैं। लिहाजा एक आदमी अपने जॉब को पेमेंट वाला जॉब देखने की बजाय अल्लाह से बड़ी पेमेंट वाला जॉब देख के अगर करेगा, चाहे वो दीनी मदरसे में हो या दुनियावी स्कूल में हो, अगर वो ऊंची सोच के साथ स्टूडेंट्स को पढ़ाएगा, ज़िम्मेदारी के एहसास के साथ पढ़ाएगा, वाकई उसके जो स्टूडेंट्स निकलेंगे वो इंसानियत के लिए मुअल्लिम होंगे। देखिए, एक तो है कि आदमी स्टूडेंट्स बनाए जो कंपनी में जाके जॉब करें, एक टीचर टीचर पैदा करें, ये बहुत बड़ा काम है, एक टीचर खुद टीचर पैदा करें और टीचर बनाने वाले पैदा करें अपने स्टूडेंट्स में से, इससे बढ़ के क्या होगा। और सिर्फ इल्म के किताबों के और साइंस और केमिस्ट्री और फिज़िक्स की टीचर नहीं, बल्कि किरदार के टीचर पैदा करें, आप बताइए कितना मल्टीप्लाई हो सकता है। ये वही आदमी समझ सकता है जिसके पास सोचने के लिए वक्त है। अल्लाह ताला हमको समझता फरमाए और कुरान और सुन्नत का इल्म हासिल करने, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से इल्म लेने और इसी तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहनुमाई में तालीमी ज़िम्मेदारी अदा करने की तौफीक अदा फरमाएँ। बहुत सारी बातें हैं लेकिन मैंने बहुत इंतशार वाले कलिमात आपके सामने रखे जो जहन में आती गई बात बताई है। इस ज़िम्मे में अगर कोई सवाल आपको करना है तो पूछ सकते हैं, बहुत ही इख्तिसार के साथ जवाब दिया जाएगा, वक्त कम है। तदरीस से मुंसलिक जो अभी लेक्चर हुआ है उस पर अगर आप लोगों को कोई सवाल पूछना है तो पूछ सकते हैं, उसके लिए पर्ची तकसीम की जा रही है। जब टीचर सवाल है कि जब टीचर सिलेबस से हटकर अखलाक की तालीम दे तो स्टूडेंट्स कहते हैं टीचर पढ़ते कम और बातें ज़्यादा करते हैं, तो बताइए अब क्या किया जाए। सही बात है कि टीचर अगर सिलेबस पूरा नहीं करेगा और अखलाक सिखाएगा तो यही होगा। मैंने ये नहीं कहा कि आप सिलेबस छोड़ दो और अखलाक सिखाओ, मैंने कहा कि आप सिलेबस के साथ ये भी सिखाओ। आप एक्स्ट्रा क्लास एक ले सकते हो, आप क्लास में 5 मिनट ये सिखा सकते हो। डेली 5 मिनट का डोज छोटा लगता है आपको, बहुत बड़ा है, बहुत ज़्यादा भी बाज़ औक़ात बोझ हो जाता है, इसलिए आप क्या करें, आप पढ़ाई अपनी करें, उसको शॉर्टकट्स बताएं। स्टूडेंट्स के लिए 1 घंटा आप पढ़ाने वाले हैं, आप उसके लिए 2 घंटा पढ़िए, उसको ऐसा बनाइए कि स्टूडेंट्स को थोड़ी देर में वो याद हो जाए। टीचर का कमाल ये है कि वो स्टूडेंट के लिए उसको काबिल हज़म बनाए। वाकई टीचर वो नहीं है जो पढ़ा रहा है, वाकई टीचर वो है जो इतना इंटेलिजेंटली पढ़ा रहा है कि बच्चों को बहुत आसानी से समझ में आ रहा है और वो भूल नहीं पा रहे हैं, वो भूलना चाह रहे हैं लेकिन भूल नहीं पा रहे, ऐसा ऐसा टीचर वाकई टीचर होता है। तो उसने ये करना है कि वो पढ़ाएं और रोज़ाना पहले 5 मिनट आखिर के 5 मिनट कर सकता है, कोई मसला नहीं। आप पूरी पढ़ाई छोड़ के इम्तहान सर पे खड़े हैं, आप बोले हाँ आज अखलाक की बात करेंगे, कोई नहीं सुनेगा आपकी बात। आपको उनकी पढ़ाई भी करनी है और आपको उसके साथ में दीनी तालीम भी उनको देना है। टीचर की क्लास के वक्त नमाज का वक्त हो तो वो कहते हैं कि अगर हम क्लास छोड़कर नमाज पढ़ें तो हमारी रोज़ी हराम होगी, आप इजाज़त ले सकते हैं। अगर वो स्कूल मुस्लिम स्कूल है तो उसमें खुद निज़ाम टाइम टेबल ऐसा बनाया जा सकता है, लंच ब्रेक में आप जोहर की नमाज़ पढ़ सकते हैं, कोई मसला नहीं। और शाम में जब स्कूल, अगर ऐसा शाम तक का वक्त है तो आपका स्कूल का वक्त ख़त्म होने के बाद 4-5 बजे तक तो मैं समझता हूँ स्कूल ख़त्म हो जाती है, उसके बाद सबको लेके स्टूडेंट्स को जमात से नमाज़ पढ़ सकते हैं स्कूल में, फिर घर को आ सकते हैं अगर आपको घर पे आने की जल्दी नहीं है तो। प्रिंसिपल से बात की जा सकती है,
بلکہ بعض غیر مسلم سکولوں میں اس طرح کا انتظام ہو جاتا ہے اگر واقعی پیرنٹس مل کے سب ٹیچر سے پرنسپل سے بات کریں تو. آر ٹی ای کے تحت کسی بھی بچے کو پہلی جماعت سے جماعت ہشتم تک فیل نہیں کر سکتے, تو اگر ٹیچر پاس کر لے تو کیا یہ اللہ کے نزدیک خیانت ہے؟ دیکھیے, کہیں ایسا قانون ہو سکتا ہے کہ بچوں کو فیل نہیں کر سکتے, تو ظاہر بات ہے کہ میں نے جس پس منظر میں بات کہی ہے کہ ایک بچہ آگے بڑھنے لائق نہیں ہے, اس کو پچھلی کلاس میں روکنا ہے جیسا کہ پہلے تھا, اب نیا قانون آیا ہے. ہمارے وقت میں تو فیل ہے تو لوگ بولتے تھے یہ حج کر رہا ہے, کوئی فیل ہو گیا تو کہتے ہیں حاجی صاحب پھر سے حج کر رہے ہیں. تو اس زمانے میں ایسا ہوتا تھا, ایسا نہیں کہنا چاہیے کیونکہ حج کیے دینے حج کا مذاق ہی ہے. لیکن آج ایسا قانون بنا ہے کہ ایک بچہ آگے کی کلاس میں جائے گا چاہے وہ اس یعنی اس کیپیسٹی والا نہیں ہو. کیوں؟ اس لیے کہ فیل کرنے سے آج یہ ذہن بنا ہے کہ وہ ڈسکریج ہو جائے گا. تو ٹھیک ہے, اگر آپ اس کو پاس کرتے ہیں تب بھی تو اس کے آپ کے پاس اس کا ڈیٹیلز ہوتا ہے نا. آپ اس میں بچہ آپ کمزور ہے, آگے کلاس میں بھیج رہے آپ بول رہے بہت اچھا ہے یہ, آپ اس کو بہترین لکھ کے بھیج رہے آپ اس پہ, جبکہ آپ کو معلوم ہے کہ اس یہ جو ہے اس پر دھیان دینے کی ضرورت ہے, لیکن آپ اپنی طرف سے مارک زیادہ لکھ رہے ہیں, تو یہ غلط ہوگا, یہ خیانت ہوگی. اب آپ کو تو بھیجنا ہی بھیجنا ہے اس کو آگے, آپ اکیلا اس کو پیچھے رکھ کے نہیں پڑھا سکتے, تو وہ خیانت نہیں ہے. لیکن یہ خیانت ہے کہ آپ اس کی واقعی ایویلیویشن جو ہے آپ اس کو دھوکے میں رکھ رہے ہو, اس کے ماں باپ کو دھوکے میں رکھ رہے ہو. ہاں, وقتی طور پر ماں باپ کو آپ کہیں کہ ٹھیک ہے ہم اس کو آگے بڑھائیں گے, اب تک کہ آپ اس کا کوئی ایپ چھپا دیں جو تعلیم کے سلسلے میں نہیں شرارت وغیرہ کے سلسلے میں ہے, تو کوئی حرج اس میں نہیں ہے, کیونکہ کسی کا ایپ چھپانا یہ اچھی چیز ہے. دور حاضر میں حکومت کے قانون کے مطابق آٹھویں جماعت تک ہم طلبہ کو فیل نہیں کر سکتے, اگر بچہ پاس ہونے کے قابل نہ ہو تو کیا کیا جائے؟ وہی سوال ہے جو میں دے چکا ہوں. آپ اس کو پاس کریں اور اس کو پاس ہونے لائق بنائیں. اگر آپ کو واقعی معلوم ہے کہ بچہ ایسا ہے, آپ اگلی کلاس میں دوسرے کے پاس اگر وہ بچہ جا رہا ہے آپ اس ٹیچر کو کہیں, ٹیچر واقعی اتنا فکر مند ہونا چاہیے جیسے اپنے بچوں کے بارے میں ہوتا ہے, اتنا کلاس کے بارے میں, اپنے اسٹوڈنٹس کے بارے میں, ہر ایک کے بارے میں فکر مند ہونا چاہیے. کچھ مدارس میں نظم و ضبط پر مدرس اتفاق نہیں رکھتے. نظم و ضبط مدارس میں نہیں ہوگا تو کہاں ہوگا, پاگل خانے میں؟ آپ بتائیے, نظم و ضبط جو بھی ہے, ڈسپلن جس کو آپ کہیں گے, مدرسے میں تو بچہ ڈسپلن سیکھے گا. اگر مدرس اگر اس پہ متفق نہیں ہے ڈسپلن پر تو یہ غلط بات ہے. ہاں, اگر ڈسپلن آپ اس کو اس کو کہہ رہے ہیں کہ ٹیچر کو سلامی دو, یہ ڈسپلن نہیں ہے جو اسلامی آداب کے خلاف ہے. اب دیکھیں ہمارے اسکول میں کیا ہوتا ہے, ٹیچر کلاس میں گیا, بچے سب کھڑے ہو جاتے ہیں, 1 2 3 السلام علیکم. بہت سارے اردو اسکولوں میں ایسا ہے, یہاں آپ کے معلوم نہیں کیا طریقہ ہے, تو بہت سارے اسکولوں میں ایسا ہے کہ ٹیچر جب کلاس میں جاتا ہے وہ سلام نہیں کرتا ہے, بچے کھڑے ہوتے ہیں, کلاس کا مانیٹر یا کوئی بھی بغیر تعین کے جو پہلا ہوشیار ہوتا ہے, جس کو پہلے ٹیچر دکھائی دیتا ہے 1 2 3 اور سب مل کے السلام علیکم ایک آواز سے کرتے ہیں. بدعت ہے یہ, کہاں سے لائیں آپ اس کو, یہ اسلام میں نہیں ہے, بلکہ اس کی جگہ ٹیچر نے خود آ کر سلام کرنا چاہیے. آنے والا سلام کرے گا یا لوگ سلام کریں گے اس کو سب مل کے, آنے والا سلام کرے گا, یہ اسلامی ادب ہے. اور کھڑا ہونا کسی کے آنے پر یہ بھی اسلام میں نہیں ہے. تو آپ اپنی کلاس کی حد تک ایسا کر سکتے ہو, سارے ٹیچرز کو آپ زبردستی کرو گے, کوئی ٹیچر نہیں بھی مانیں گے کہ نہیں یہ پرمپرا ہے, یہ اسکول چلتا آیا ہے, ہم ایسے ہی کریں گے, اس کی مرضی, آپ اپنی حد تک یہ کر سکتے ہیں. کیا ڈونیشن دے کر کوئی مدرس بنے تو پھر تو عمر بھر کا رزق حلال ہے؟ اگر ڈونیشن دے کر کوئی مدرس بنا ہے تو اگر واقعی وہ اہل نہیں تھا اس کا تو اس کے لیے مناسب نہیں ہے, لیکن پھر وہ ٹیچر بننے کے بعد میں اپنی ذمہ داری بخوبی نبھا رہا ہے تو جو کام جس کی تنخواہ اس کو مل رہی ہے اگر وہ کر رہا ہے تو اس کی تنخواہ حلال ہے, اس میں کوئی شک نہیں. اس میں اگر جو کام اس کو کرنا چاہیے وہ کام وہ کر رہا ہے, وہ جو اس کا جو بھی پرفارمنس اس کو دینا چاہیے تھا وہ دے رہا ہے, تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے, وہ کام کے پیسے لے رہا ہے, لیکن اس کا وہ عمل صحیح نہیں ہے. جیسے مثال کے طور پر کوئی بچی کو لوگ یہ کہیں کہ اس بچی کو پورا قرآن یاد ہے اور رشتہ کر دیں, شادی وادی کر دیں, بعد میں معلوم پڑے اس کو عالم طرح بھی ٹھیک سے نہیں آ رہا ہے, تو اب کیا نکاح باطل ہو جائے گا اس کا؟ نکاح تو صحیح ہے نا, ایجاب قبول قبول کر لیا ہے. لیکن آپ یہ سوچیں گے چلو اچھا فتویٰ معلوم پڑا, اب جھوٹے سرٹیفکیٹ بنا اور جو ڈونیشن دو, وہ گناہ اپنی جگہ ہے,
लेकिन उससे पूरी कमाई हलाल नहीं होगी, क्योंकि उस पर मदार नहीं है, मदार काम करने पर है और वो पढ़ा रहा है। तो पढ़ा रहा है तो ठीक है, पढ़ाने के पैसे ले रहा है। बच्चों को शिर्क बिदात के मुतालिक बताएं तो बच्चे घर जाकर वालदैन को बताते हैं, वालदैन बिदाती हैं, वो कहते हैं कि आप दीन न सिखाएं, ये हमारा ये काम हमारे उलमा करेंगे। बच्चों को तौहीद के बारे में किस तरह समझाएं? आप बच्चों से कहें कि घर पे मत बताओ, आप उनको कॉन्फिडेंस मिलो, आप माँ बाप को सिखाने की बजाय बच्चों को पहले सिखा लो, बच्चों को अपना बनाओ आप, उनको तौहीद पे ले आओ आप, और आप कहो कि मैं तो कुछ बातें बताता हूँ। जब आप 5 मिनट बताएंगे तो आप बोलो 5 मिनट में हमारा टाइम कुछ बच जाता है सबक ख़त्म होने के बाद, अब मैं गाने सिखाऊँ उनको, मैं जो आता है मुझको कुरान सुन्नत सिखा रहा हूँ उसको, तो आपको क्या एतराज़ है? आप अपना सिखाओ, हम अपना सिखाते हैं। तो आप ऐसा भी कुछ कर सकते हो, आप लड़ो मत, आप बोलो मत बिदती कहीं कि मुझको सिखाने आ गए, जाओ पहले खुद पढ़ के आओ, ऐसा नहीं करना चाहिए। आप उनको भी माँ बाप को भी दो, देखिए आपके बच्चे को मैंने क्या गलत बात सिखाई। आप बच्चों को अखलाक भी सिखाओ, माँ बाप की मानना सिखाओ, अदब करना सिखाओ। तो जब घर बच्चा घर पे जाके अस्सलाम वालेकुम, रात में बाप के पांव दबा रहा, बाप बोलेगा कहाँ से सिखाए, उस्ताद ने सिखाया, तो बोला ठीक है तौहीद भी सही है, वो बातें भी मान लेगा वो, क्योंकि आपने उसको अखलाक भी सिखाया। अब आप बच्चे को तौहीद सिखा रहे बाप से जाके हुज्जत करने के लिए, उसकी रात की नींद हराम कर रहा है, क्यों शिरक करते हैं, बाबा के पास क्यों जाते, अब नाक में दम बच्चा कर रहा है, तो बाप आके लड़ेगा नहीं तो क्या करेगा आपसे। हेडमास्टर साहब भी कहते हैं कि दीन की बातें आप अपने रिस्क पर बताएं, वालदैन को आपका जवाब देना, आपको जवाब देना होगा। ठीक है, आप जवाब दें, अच्छे अंदाज में जवाब दें, बच्चों को पढ़ाने से पहले जवाब की तैयारी माँ बाप के लिए कर लें। कुछ वही सवाल है, ये सवाल क्या है हिंदी में लिखा है? मेरा सवाल है कि जो उस्ताद डोनेशन देकर उस्ताद बनते हैं वो क्या, तो ये तो हो ही चुका है, मतलब सवाल सब सेम आ रहे हैं। तो डोनेशन दे के अगर आदमी अहलियत नहीं रखता है तो जॉब नहीं लेना चाहिए, लेकिन कभी ऐसा होता है कि सब इक्वल कैपेसिटी के टीचर्स होते हैं लेकिन बगैर डोनेशन दिए सलाहतमंद को भी जॉब नहीं मिलता है। तो अगर अपना हक पाने के लिए आदमी मजबूरन डोनेशन देता है तो उस पर कोई गुनाह नहीं है, कि उसके वाकई अच्छे मार्क्स हैं, उससे कम मार्क्स वालों को जॉब मिल रहा है, इसको नहीं मिल रहा है, क्यों? इसलिए कि डोनेशन नहीं दे रहा है। तो अब ऐसी सूरत में अगर वो डोनेशन देता है तो एक मजबूरी है जिसके बगैर आदमी के लिए कोई रास्ता नहीं था, वो अपनी सलाहियत की बुनियाद पर जॉब ले रहा है लेकिन मजबूरन डोनेशन देना पड़ रहा है उसको। सवाल है कि बच्चों का रोज़ाना 100% जमात में हाजिर रहना मुमकिन नहीं है, यह हकीकत है। हुकूमत के कानून के मुताबिक बच्चे अगर हाजिर न भी हों तो 95% से ज़्यादा प्रेजेंटी लगानी पड़ती है, हालांकि मुअल्लिम बच्चों को हाजिर करने की पूरी कोशिश करता है। तो फिर अगर मुअल्लिम बमजबूरी तमाम तलबा को रिकॉर्ड पर हाजिर बताता है तो क्या ये झूठी हाजिरी शरण सही है? सही नहीं है, झूठ बोलना लिखना सब गलत है, तो ये सही नहीं है। और कोई आता है आपको चेक करने के लिए और उस बच्चे को कोई निकालता है स्कूल से जिसकी हाजिरी कम हो? कोई पूछता नहीं है। जब आप उसको फेल होने के बावजूद भी गवर्नमेंट बोल रही है आगे भेजो, आप अगर नहीं लिखेंगे उसकी हाजिरी सही जैसी कि वैसी लिखेंगे तो कोई आके आज तक किया आपको कि इसको निकालो इसकी हाज़िरी कम है? नहीं करता कोई भी, हम डरते हैं खामखा, ऐसा कुछ होता नहीं है। तो मज़ीद आप इसमें जो भी प्रिंसिपल वगैरह होते हैं आप उनसे बात करें, मैं समझता हूँ इसमें कोई हर्ज नहीं है। बच्चों से आप ये कर सकते हैं कि उनकी गैर हाज़िरी की वजह माँ बाप से लिख के जमा करें ताकि उनके लिए उज़्र बाकी रहे। जी तदरीस एक मुकद्दस फरीजा, जिम्मेदारियाँ और तकाजे, इस उनवान के तहत हमारे आए हुए मेहमान गिरामी जनाब फजीलतुल शेख अफजल समीर फिजुल्ला का पुरमक्स और तफसीली खिताब आपके सामने पेश किया गया। हम उम्मीद करते हैं कि आप इसके उस गोशे पर जिसमें जहां हमें और आपसे कोताही हो रही है हम उसको दूर करने की कोशिश करेंगे। हम इंतहाई शुक्रगुजार हैं आम तमाम टीचर हजरात का कि आपने इस रात में भी यहां आने की ज़हमत को गवारा किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके इस अमल को कबूल करे और इस किस्म की महफिलों में दिलचस्पी के साथ अपनी जिम्मेदारी के एहसास को बेदार करने के लिए शिरकत करने पर अल्लाह ताला हमें और आपको मज़ीद तौफीक
दे और इस किस्म की महफिलों को मजीद हम सब मिलकर के आगे बढ़ाने की भी कुछ कोशिश करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इसकी भी तौफीक अता फरमाए। हम आए हुए मेहमान गिरामी का भी शुक्रगुजार हैं कि मुसलसल कई नशिस्तों में आपने अपने मुस्तफीद और इल्मी बातों से मुस्तफीद किया। अल्लाह ताला हम तमाम लोगों के यहाँ तक आने और तमाम कामों को कबूल फरमाए इंशाअल्लाह अज़ीज़। कल सुबह में 8 बजे तालीमे निस्वा और हमारा समाज, इसी तरह 11 बजे से काश्तकारी और तजारत का इस्लामी तरीका, इसी तरह फिर बाद नमाज मगरिब तस्किए नफ्स और उसका तरीक़ाकार, इस पर तफसीली खिताब होगा। हम तमाम अहबाब से गुजारिश करते हैं कि इस किस्म की महफिलों में शिरकत करने पर अपने नफ्स को आमादा करें और ये कोशिश करें कि इस किस्म की महफिलों में बैठना सवाब से खाली नहीं होगा। अल्लाह ताला हमें और आपको इसकी तौफीक बख्शे। आमीन। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका वअतूबु इलैक।